सभी सम्मानित साथियों को नव बुद्ध है। जय भीम साथियों, मैं आपका भाई विपिन गौतम, संविधान की आवाज़ विपिन गौतम इंडिया मेरा यूट्यूब चैनल है। साथियों, आज हम आए हुए हैं बुलंदशहर। बुलंदशहर का जैनपुर गांव पड़ता है। और साथियों, आज हम लोग भाई रोशिंदर जी कमांडो जी के पिताजी की स्वर्गवास हो गया था, उस उपलक्ष्य में भाई को यहाँ किया गया था। और आज वहाँ जैनपुर गांव के अंदर भाई कुछ समय में पहुंचने वाले हैं साथियों। और हम लोग भारत के सभी मूल्यवासियों को बता देना चाहते हैं कि हम लोग अपने संविधान की आवाज़ यूट्यूब चैनल विपिन गौतम इंडिया के माध्यम से हम लोग भारत के अलग अलग राज्यों में महान पुरुषों की विचारधारा को बढ़ाने के लिए तत्पर कार्य रहते हैं साथियों। तो साथियों, मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, यहाँ भाई कुछ समय में बस पहुँचने ही वाले हैं और हम लोग यहाँ सेटअप में लगे हुए हैं साथियों। और मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी हम लोग यहाँ हमारा गुरु गद्दी लगा रहे हैं साथियों। हम ये देखिए, ये हमारी गुरु गद्दी लगने जा रही है साथियों, क्योंकि भारत में हमारे महापुरुषों का सबसे ज़्यादा महत्व रहा है साथियों। हम लोग अपने महापुरुषों की विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए ज़मीनी स्तर पर समय समय पर काम करते रहे हैं साथियों। ये गुरुगद्दी आज जैनपुर के अंदर लगने जा रही है साथियों। हम लोग संविधान की आवाज़ के तहत मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ साथियों। ये गुरुगद्दी आज स्वर्गीय श्री रोशिंदर कमांडो जी के पिताजी के लिए हम तैयार कर रहे हैं साथियों। हम लोग भारत के सभी मूल्यवासियों को ये बता देना चाहते हैं साथियों कि इंसान की उम्र लंबी हो या ना हो, इंसान के कर्म महान होने चाहिए। जितने भी जीवन जिए मनुष्य, उसके मनुष्य के कर्म महान होने चाहिए साथियों। हम लोग जैसे भाई बाबूजी के पिताजी, आप पिताजी क्या नाम था? डॉक्टर श्रीपाल सिंह। डॉक्टर श्रीपाल सिंह जी, जैनपुर निवासी। उनकी आत्मा को तथागत गौतम बुद्ध शांति दे साथियों। हम लोग आज जैनपुर के अंदर बाबूजी की आत्मा को शांति के लिए 2 मिनट का मौन धारण की व्यवस्था हम लोग यहाँ अपने महापुरुषों की गद्दी के करने जा रहे हैं साथियों। हम लोग आज तो नजदीक को बैठेगा नहीं गुरु गद्दी नहीं, अब नहीं, क्योंकि यहाँ आएगा तो कोई फूल चढ़ाएगा, इतना स्पेस होना चाहिए, गद्दों पे चढ़ेगा। तो हम लोग यहाँ पर अपनी गुरु गद्दी की स्थापना हो गई है साथियों। अब अपने महापुरुषों की तस्वीरों को यहाँ लगाएंगे साथियों। और हम लोग भारत के मूल्यवासियों को ये बता देना चाहते हैं साथियों, हम लोग भारत में सबसे पहले और सबसे अंत तक भारतीय हैं। बाबा साहब कहते थे। प्रतिमा और जय भीम साथियों।